Welcome to another amazing class. Good morning, good morning, good morning. How are you doing, everybody? Good morning, welcome. Guys, can you hear and see me? Good morning, guys. Good morning, guys. Good morning, can you hear and see me? Good morning, how are you doing? Good morning, welcome to another super amazing, super cool, absolutely brilliant class that we're going to be doing right now. And let me promise you this, that from today's class, one question is 100% guarantee. Not less, not more, 100% guarantee from today's class. Done? How are you doing, everybody? Good morning, guys. Good morning. Shuru kare aaj ki class on DNA fingerprinting. So DNA fingerprinting ke saath saath hi main aapko VNTR, microsatellites, mini satellites, satellite chromosome. I'm going to be teaching you electrophoresis. I will tell you what is a DNA probe. Right, beech mein thoda sa RNA interference bhi padha dungi. So let's start today's super amazing class on DNA fingerprinting. Done? Shuru kare? Yes, everybody, I can read your comments. Thank you so much for all the love. Let's start today's amazing class on DNA fingerprinting then. Done? How's the Josh, guys? How's the Josh? And tomorrow, two major announcements, like two really big, really major announcements are going to be coming your way. So let's start today's amazing class and stay tuned, because around 12:30, we will launch something super big. कुछ बहुत बड़ा आपके लिए आज की क्लास के बाद अनाउंसमेंट्स आने वाला है. तो चलो शुरू करते हैं एवरीबॉडी. कम ऑन गाइस, डोंट बी लेट फॉर द क्लास. आपको टाइम पता है, इतनी देर से हम एक ही टाइम पे क्लास ले रहे हैं, 10 और 11:30 बजे. बिल्कुल लेट मत कीजिएगा और आज की धमाकेदार क्लास शुरू करते हैं. ठीक है, चलो. सो लेट्स स्टार्ट डीएनए फिंगरप्रिंटिंग. दिस इज नॉट दिस फिंगरप्रिंटिंग, कंफ्यूज मत होना, ये वाला फिंगरप्रिंटिंग नहीं है. वी ऑल हैव आवर डीएनए एंड ये वो फिंगरप्रिंटिंग है जो डीएनए वाला है. सो एज ऑलवेज क्लास में शुरू करूंगी, बट हमेशा की तरह दिस इज योर फेवरेट वानी मैम. आई एम सो ग्रेटफुल फॉर टू ईच वन ऑफ यू फॉर सेंडिंग अक्रॉस सो मच लव टू ऑल ऑफ अस. वी आर अ बेबी चैनल, अभी 1.5 महीने पहले ही हमने शुरू किया है, बट वी आर गोइंग टू बी क्लोज टू 80,000 स्ट्रॉन्ग कम्युनिटी टूडे. दैट ऑलवेज हैपन्स बिकॉज ऑफ ऑल योर लव. सो कीप द लव कमिंग. And thank you so much for all the love that you send our way. This is our amazing Telegram group. All the announcements, all that keeps on happening on our channel, all your doubts, all your problems, all the PDFs, all the mind maps, everything is shared on this super amazing Telegram group. Become a part of this amazing Telegram group. This is the Vedantu app. इसके बारे में मैं आपको हर क्लास में पिछले थोड़े दिनों से बता रही हूँ. जैसे जैसे आपका एग्जाम पास आ रहा है, वी डू रियलाइज दैट यू रिक्वायर अ लॉट ऑफ अटेंशन, यू रिक्वायर अ लॉट ऑफ स्पेशल केयर. देर आर सम चैप्टर्स विच कुड बी योर वीक चैप्टर्स. उसके लिए आपको कोई कोचिंग ज्वाइन करने की जरूरत नहीं है. एनी विच वेज वी आर टीचिंग यू हियर एवरीथिंग इन द टॉप मोस्ट और इन द बेस्ट पॉसिबल वे. बट इन केस इन सम चैप्टर इफ यू रिक्वायर लिटल एक्स्ट्रा assistance, you can join our micro courses. What is it with our micro courses? So please app pe jaiye. Har ek chapter ke liye 3-4-5 din ke maximum micro courses available hain. These courses you can get for as little sometimes as ₹11. All that you have to do is use a code called VDMIC. I've been talking about this code in all my classes. So use a code called VDMIC and get up to 95% off in all the micro courses with just this code. So please, if you have any doubts, do that. Let's move ahead. This is my team. This is your team. This is our family. This is one big family. So please, for my team, for our family, show some support for India's actually most loved bio channel, given the way we are growing by leaps and bounds every day, only because of your love. So make sure you like, share, and subscribe to our amazing channel. This chapter, which is one of the most important chapters for NEET, is just about to get over. You know the weightage. Yes, 6 questions and 12% weightage. जिसमें से I take guarantee that one question, that means 4 marks, are 100% going to come from DNA fingerprinting. 100%. So make sure you see this channel. चलो. So let's move ahead and let's come to Human Genome Project and DNA fingerprinting. इससे पहले कि हम आगे बढ़ें और मैं आपको Human Genome Project और DNA fingerprinting कराऊं, I want to show you a story. सबसे पहले एक ब्लैंक स्लाइड पे चलते हैं.
ब्लैंक स्लाइड आज की क्लास में लग रहा है कि नहीं है, तो चलो कुछ नहीं होता, ऐसे ही एक स्लाइड पे मैं आपको सब कुछ डिटेल करवाती हूँ, करेक्ट। सो आगे बढ़ते हैं, मैं ऐसे आपको कहानी के फॉर्म में आज सब कुछ एक माइंड मैप्स इन्हीं स्लाइड्स में आपको बना बना के कराती हूँ। सो लेट्स स्टार्ट टुडेज क्लास। आज की क्लास में हम ह्यूमन जीनोम प्रोजेक्ट और डीएनए फिंगरप्रिंटिंग करेंगे। राइट नाउ व्हाट एग्जैक्टली आर वी गोइंग टू डू इन टुडेज क्लास, लेट मी टेल यू व्हाट एग्जैक्टली आर वी गोइंग टू डू इन टुडेज क्लास। देखो बेटा, सारी कहानी जो है ना ह्यूमन बींग्स की, एवोल्यूशन की, जेनेटिक्स की, सारी कहानी सिर्फ एक वर्ड से शुरू होती है, सिर्फ एक वर्ड से, और वो वर्ड ना ह्यूमन बींग्स को डिफाइन कर सकता है। कोई मुझे उस वर्ड के बारे में बता सकते हैं? बड़ा फिलोसफिकल वर्ड है। आज की क्लास को एकदम नेक्स्ट लेवल बनाते हैं बच्चों, आज की क्लास को एकदम अमेजिंग बनाते हैं। अगले 40-50 मिनट में ये पूरा कुछ अलॉन्ग विद मेंटी क्विज डिस्कस करते हैं। चलो सो लेट्स स्टार्ट। क्या है वो एक वर्ड जो ह्यूमन बींग्स की कहानी को बहुत अमेजिंग बताता है? बताइए क्या है वो? कॉन्शियसनेस? नो, नॉट कॉन्शियसनेस। यू आर क्लोज बट नो, नॉट कॉन्शियसनेस। व्हाट एल्स? डीएनए, जीन? नो, बीइंग क्यूरियस, यस, क्यूरियोसिटी, सी यू आर आई ओ यू एस, क्यूरियोसिटी। मैं क्यूरियस की जगह लिखना चाहती हूं क्यूरियोसिटी, उत्सुकता, curiosity, yes everybody, just the ability of being curious, curiosity is the word which I want to write, yes, utsukta, jagrukta, so actually human, देखो बेटा, ना आदमी, आपको पता है, और ये आपको पता होना चाहिए, हमारी बॉडी में 99.9% DNA सेम है, that means मेरा, पुंगोलू का, उषा का, निक्की का, प्रीतेश का, यस, किशन का, सोनम का, प्रतीक्षा का, हम सब का 99.9% डीएनए सेम है, राइट? कितना डिफरेंस है? ओनली 0.1% इज डिफरेंट। हाउ मच इज डिफरेंट? ओनली 0.1%, and this 0.1% is so different, it is as different as chalk is from cheese. Ye bahut zyada different hai. Come on, look at that genome definition. So this 0.1% is very, very, very different as chalk is from cheese, and this is the one which causes all the difference. So jab inhone human genome project kiya, inhone human genome project kyun kiya? Iske baad hum DNA fingerprinting pe aa rahe hain. इन्होंने ह्यूमन जीनोम प्रोजेक्ट किया ही इसीलिए क्योंकि इनको इतनी क्यूरियोसिटी थी कि ह्यूमन बीइंग के फर्स्ट क्रोमोसोम की पहली जीन से ह्यूमन बीइंग के मुझे लास्ट क्रोमोसोम की लास्ट जीन तक जाना है और क्या क्या इंफॉर्मेशन स्टोर्ड है वो सारी इंफॉर्मेशन निकालनी है और देखनी है। Is that clear? So with that curiosity, let's start today's amazing class on Human Genome Project and DNA fingerprinting. What is the learning outcome? बच्चों, मैंने कल की क्लास में एक वर्ड यूज किया था, HOTS. कितने लोगों को वो वर्ड पता है मुझे बताओ? कल की क्लास में मैंने एक वर्ड यूज किया था, HOTS. कितने लोगों को? तो आज की क्लास का आउटकम होगा इसके बारे में पूरा डिस्कस करना। इसके अलावा What is VNTR? What is satellite chromosome? What is electrophoresis? Alec Jeffries और Lalajit Singh Tandon कौन कौन है? What is probe? What is autoradiography? What is nitrocellulose membrane? ये जो पांच चीजें मैंने लिखी है, nitrocellulose membrane, autoradiography, VNTR, satellite, Alec Jeffries, Lalajit Singh Tandon, इलेक्ट्रोफोरेसिस, 110% एक क्वेश्चन आएगा, 110%. सो प्लीज स्टिक टू द क्लास, कीप द जोश हाई, स्टिक टू द क्लास, लेट्स कवर दिस इन द नेक्स्ट वन आवर। आर यू विद मी? इफ यू आर विद मी गिव मी अ यो। आर यू विद मी? एंड वी विल एंड द क्लास विद अ मेंटी क्विज। आर यू विद मी इन लर्निंग समथिंग जो 100% एग्जाम में आएगा? चलो, सो वॉट इज जीनोम? जीनोम की डेफिनेशन एग्जाम में आ सकती है। सो लेट्स मेक इट अ हॉट क्लास विद हॉट्स काइंड ऑफ क्वेश्चन। वॉट आर हॉट्स? हाई ऑर्डर थिंकिंग स्किल्स। जिन बच्चों ने कल का वेबिनार लगाया था उनको भी पता है हमने कितने हॉट्स टाइप के क्वेश्चन डिस्कस किए थे। वॉट इज हॉट्स? हायर ऑर्डर
थिंकिंग स्किल्स, हायर ऑर्डर थिंकिंग स्किल्स डेवलप करने हैं आज की क्लास में. चलिए, सो जीनोम इज द इंटायर डीएनए इन द हैप्लॉइड सेट ऑफ क्रोमोसोम्स, एमसीक्यू. यहीं पे एसर्शन रीजन में आपको घुमा दिया जाएगा, इसी पॉइंट पे एसर्शन रीजन पे टीचर आपको घुमा देगा. व्हाट इज जीनोम? हाफ द डीएनए. Half the DNA. Genome is the entire DNA. It's half set. It is the haploid set. It is not the diploid set. Haploid set ko kehte hain genome. Right? In human genome, DNA is packed in 23 different chromosomes. Unum Genome Project sabse zyada ek बहुत ही adventurous project tha. एक बहुत ही high level project tha. जो यूनाइटेड स्टेट्स गवर्नमेंट ने लॉन्च किया था फ्रॉम द ईयर 1992-2003. एमसीक्यू क्वेश्चन है. इट इज द एफर्ट इन आइडेंटिफाइंग द सीक्वेंस ऑफ न्यूक्लियोटाइड्स. क्रोमोसोम 1 से नीचे एंड तक क्रोमोसोम 23 की टिप तक कॉपी करिए. क्रोमोसोम 1 से क्रोमोसोम 23 की टिप तक कितनी जीन्स हैं, उन सारी जीन्स को आइडेंटिफाई करने के लिए एक चीज है, विच इज ह्यूमन जीनोम प्रोजेक्ट. ह्यूमन प्रदेश, कैन यू हियर मी एंड सी मी? इट्स डन, इट्स बैक. या ओके गाइस, कैन यू हियर मी सी मी? गाइस, कैन यू हियर मी सी मी? जस्ट से मी येस और नो, कैन यू हियर मी सी मी? Guys, just refresh. Can you hear me and see me? Yes, it's okay, beta. इतने प्यारे देश में, इतने बड़े देश में ऐसी छोटी छोटी बातें हो जाती हैं. तुम तो मैम को डरा देते हो. Yes, कई बार हो जाता है बच्चों. बाप रे, मुझे टेंशन हो जाती है. ये बच्चे इधर उधर भाग जाते हैं. Yes, मैं पढ़ा रही हूं अपने जोश में, बच्चे गायब. Yes, चले. आई राम, मतलब बहुत बहुत नॉटी बच्चे, एकदम डरा देते हैं मैम को. Yes, everybody, चलो, it's all fine now. हो जाता है बच्चों, कई बार कहीं बारिश पड़ गई होगी, कहीं किसी ने खड्डा खोद दिया होगा. इंडिया डेवलपिंग नेशन है, डेवलप कर रहे हैं हम. उफ उफ उफ, ये बच्चे, नॉटी नॉटी बच्चे. Yes, इनको पढ़ाना मतलब बाप रे. यस, चलो स्टार्ट करें. आज की क्लास तो मैं बिल्कुल किसी हालत में छोड़ने वाली नहीं हूं. यस, शुड वी स्टार्ट? तो मैं देख रही हूं, पीछे मुड़ रही हूं, बफरिंग बफरिंग करते हुए सारे बच्चे गायब. यस, आपकी मोदी जी से मीटिंग है, मेरी भी करवा देना. इतनी जल्दी मची है कि बस हम चले जाएं क्लास छोड़ के. यस, चलो लेट्स स्टार्ट. Yes, ये शैतान बच्चे एक सेकंड में गायब हो जाते हैं. Yes, चलिए लेट्स स्टार्ट. ठीक है, चलो तो आगे चलते हैं. ह्यूमन जीनोम प्रोजेक्ट हमने कर लिया. मैंने आपको लास्ट में बताया था दैट देयर आर 3×10⁻⁹ बेस पेयर्स. डन, ये हमने कर लिया था. अब हम आगे बढ़ते हैं. बहुत अमेजिंग क्लास मैंने पढ़ानी आज. कोई बच्चा कहीं नहीं जाएगा, जिसने जाना है जाओ. पर मैं इतना जरूर कह सकती हूं, जो बच्चा आज क्लास छोड़ के जाएगा उसको अगली क्लास में प्रॉब्लम होने वाली है. यस, चलो तो आगे बढ़ते हैं. ह्यूमन जीनोम प्रोजेक्ट, हमने सारी जो जीन्स हैं, वी हैव टू आइडेंटिफाई ऑल द एस्टिमेटेड जीन्स. ये इनका एम था. कितनी जीन्स है बताओ, पूरी ह्यूमन बॉडी में एक एक चीज की कितनी जीन्स है? सारी जीन्स हमने आइडेंटिफाई करनी है. सबका सीक्वेंस, पहली जीन कौन सी है, दूसरी जीन कौन सी है, तीसरी, ये नहीं आइडेंटिफाई करनी है, उनको सीक्वेंस वाइज अटैच करना है. सो वी हैव टू फाइंड आउट द सीक्वेंस ऑफ द केमिकल बेस पेयर्स दैट मेक अप द ह्यूमन डीएनए. इस इंफॉर्मेशन को डेटाबेस में स्टोर करना है. मान लो कल सोनम एक साइंटिस्ट बन गई, राइट? मान लो पुंगोलू एक साइंटिस्ट बन गया. सो ही वॉन्ट्स इंफॉर्मेशन ऑन द जीन्स, सो ही कैन अप्रोच द ह्यूमन जीनोम प्रोजेक्ट, बिकॉज द ह्यूमन जीनोम प्रोजेक्ट हैज स्टोर्ड ऑल द इंफॉर्मेशन इन द डेटाबेस. कल को जब इसमें से मार्क्स, अगर बाई चांस ये नहीं अटेंड करोगे, मार्क्स नहीं आएंगे, प्लीज अटेंड करिए क्लास. सो वी हैव स्टोर्ड ऑल ऑफ दीज वर्ड्स आर इंपॉर्टेंट. वी हैव स्टोर्ड ऑल द इंफॉर्मेशन इन डेटाबेस. वी हैव सीक्वेंस्ड एवरीथिंग. मैं आपको एक वर्ड सिखाऊंगी अगली क्लास में, एक्सप्रेस सीक्वेंस टैग्स, ईएसटी, वेरी इंपॉर्टेंट. हैव यू हर्ड द वर्ड ईएसटी?
Come on, Alingon, Shreya. Have you heard the word EST, Express Sequence Tags? I will teach you because they have stored everything in databases. Right? Transfer related technologies to other sectors. I am a scientist. I am wanting to make insulin. Mujhe insulin ki gene chahiye. Maine glucagon banana hai. Mujhe glucagon ki gene chahiye. I can take all the information from the Human Genome Project. They also will stop any unnecessary ethical, legal and social issues. Can we clone a human being? It's not ethical. Kaun kehta hai? Human being. Human Genome Project. Is that clear? So, jitne ethical issues hai, social issues hai, kaun follow karwata hai? Human Genome Project. Chale aage. So, let us move ahead. Done. I want everybody to pay a lot of attention. Human Genome Project was closely regulated with bioinformatics. Bioinformatics is the one which passes information. How is the information passing? The information is passing with the help of bioinformatics. Kaise inform? Information ko store karna database mein aur pass karna is the function of bioinformatics. Is that clear? Is that clear, guys? Come on, everybody. Come on, everybody. Kanishka, Sukanya, Kishan, Khushi, Nikis, Cute Angel, Sonam, Rachna, everybody tell me. Bioinformatics is the application of computer technology and information science to interpret it and predict biological structure and function. Kaun si gene kaise hai, kis gene ka kya function hai, agar wo gene kharab ho gayi, agar wo gene kisi ko retinoblastoma ho gaya, kisi ko Hutchinson's disease ho gayi, kisi ko sickle cell anemia ho gaya. So in bioinformatics, they will give you the information ki is information ki wajah se ye wali gene non-functional hai, ye wali gene kharab hai, that is why this disease is happening. Is that clear? So all the information is stored in computer databases with bioinformatics. It applies in analyzing DNA sequence data. Human Genome Project is a wonderful project. Beta, ye hame help karta hai dekhne mein ki normal genes kaisi hoti hain aur agar genes mein koi problem hai to wo kaisa hoga. So if we come to know what is the normal gene and what is the problematic gene, can we correct it? Can we correct it? Say yes or no. Can we correct it? Yes. This is what bioinformatics helps us in doing. This is EST. Very, very, very important and a tough slide. I want everybody to pay a lot of attention now. What is the methodology? Hum kaise pad sakte hain? Kaise pad sakte hain? Dekho beta, kisi bhi cheez ko padhne ke do tarike hote hain. किसी भी चीज को पढ़ने के दो तरीके होते हैं. पिन ड्रॉप साइलेंस प्लीज इन माय क्लास एंड अंडरस्टैंड. देखो बेटा, एक तरीके में आप पूरा चैप्टर पढ़ सकते हो. पूरा आपने चैप्टर पढ़ा, पूरा चैप्टर पढ़ा, पूरा चैप्टर अंडरस्टैंड किया, पूरा थ्योरी पढ़ा और उसके बाद एमसीक्यू किया, उसके बाद एमसीक्यू सॉल्व किया. दूसरा तरीका है, आपने चैप्टर नहीं पढ़ा, आपने बस कुछ कुछ इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीजें देख ली, that's all, and सीधा उसके बाद MCQ solve करना शुरू कर दिया. तो पहले MCQ किया और बाद में chapter. कई लोग कैसे करेंगे? पहले chapter करेंगे और बाद में MCQ solve करेंगे. You are getting my point? So express sequence tags का मतलब है, बेटा देखो, क्या information genes में stored है? क्या genes के अंदर information है? क्या सारी genes के अंदर information है? Yes ma'am. क्या सारी genes के अंदर information है? ये इंफॉर्मेशन प्रोटीन बनाने की है, ये इंफॉर्मेशन प्रोटीन बनाने की है. यस मैम. तो एक क्लासिकल एग्जांपल लेते हैं. सबने सचिन तेंदुलकर को देखा है? सारे बच्चों ने मेरी क्लास में सचिन तेंदुलकर को देखा है? सचिन तेंदुलकर की हाइट थोड़ी सी छोटी है और बाल कर्ली हैं. सचिन तेंदुलकर की हाइट थोड़ी छोटी है, ही इज कॉल्ड द लिटिल मास्टर, और बाल थोड़े से कर्ली है. Yes everybody, तो सबने मेरी क्लास में सचिन तेंदुलकर को देखा है, हाइट छोटी है, बाल कर्ली है. सो दिस इज योर एक्सप्रेस सीक्वेंस टैग्स. मैंने देखा कि ही हैज कर्ली हेयर, मैंने देखा दैट इज हाइट इज लेस. मैंने शेन वॉन को देखा, मैंने देखा शेन वॉन के बाल ब्लॉन्ड कलर के हैं. किस कलर के? मैंने ब्रेटली को देखा, सो ब्रेटली के बाल ब्लॉन्ड कलर के हैं. आई सीन जेनिफर एनिस्टन, शी इज ऑल्सो गॉट ब्लॉन्ड हेयर. सो आई सॉ द एक्सप्रेशन दैट एक तरफ बाल कर्ली है, एक तरफ बाल ब्लॉन्ड है,
एक तरफ हाइट कैसी है, एक तरफ स्किन का कलर कैसा है. दिस इज द एक्सप्रेशन. Nobody will make you understand this like this. Please pay attention. So this is the expression. So when I see the expression, it is called as expressed sequence tags. It's called the EST, express sequence tags. Right? I am not studying the genes. Am I studying the genes? No. I am studying the expression of the genes. I am studying the expression of the genes. Come here. Sequence annotation. Sequencing the whole genome. मैं मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता बाल करली हो, ब्लॉन्ड हो, गोरा हो, सांवला हो, मुझे नहीं. मैं एक तरफ से शुरू करूंगी. This is like solving only the MCQs. ये वो है बच्चा जिसने फरवरी मार्च तक कोई पढ़ाई नहीं की, अब मैम के पास आएगा, मैम इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट बता दो. ये वो बच्चा है, मैम इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट बता दो. सो ये सिर्फ एक्सप्रेशन देख रहा है. क्या देख रहा है? एक्सप्रेशन. पासिंग मार्क्स देखने. ये वो बच्चा है जो क्लास को टॉप करेगा. ये वो बच्चा है जो सारी क्लास लगा रहा है, क्लास को टॉप करेगा. इज दैट क्लियर? ये वो बच्चा जो कहेगा सिर्फ मैम इंपॉर्टेंट बता दो, पास होना है, मम्मी पापा मारेंगे अदरवाइज. यस, ये पास होने को देख रहा है. ये वो बच्चा जो क्लास को टॉप करेगा. एक तरफ से क्रोमोसोम नंबर वन जीन वन पूरा डीकोड करेगा, क्रोमोसोम नंबर 23 जीन इज लास्ट. हर एक पूरा कौन सा कोडिंग सीक्वेंस है, कौन सा नॉन कोडिंग सीक्वेंस है, कौन सी जीन किस रीजन में आती है, किस जीन का क्या फंक्शन है, ए टू जेड. मैम मुझे सारा पढ़ाओ. क्या मैं आपको सिर्फ डीएनए फिंगरप्रिंटिंग पढ़ा रही हूं? टॉपिक का नाम तो सिर्फ डीएनए फिंगरप्रिंटिंग है, पर क्या मैं आपको सिर्फ डीएनए फिंगरप्रिंटिंग पढ़ा रही हूं? क्या मैंने डीएनए फिंगरप्रिंटिंग से शुरू किया? क्या मैं आपको ह्यूमन जीनोम प्रोजेक्ट पढ़ा रही हूं? क्यों पढ़ा रही हूं मैं आपको ह्यूमन जीनोम प्रोजेक्ट? ईएसटी पे इतना ध्यान क्यों लगा रही हूं मैं? क्योंकि ईएसटी भी इंपॉर्टेंट है. ईएसटी भी इंपॉर्टेंट है, सीक्वेंस एनोटेशन भी इंपॉर्टेंट है. इज दैट क्लियर एवरीबॉडी? इज दैट क्लियर? तो सीक्वेंस का मतलब है सीक्वेंस में पढ़ो. पूरा एक टॉप से लेकर बॉटम तक सब कुछ सीक्वेंस में पढ़ो. इज सीक्वेंस एनोटेशन. इज दैट क्लियर? दैट इज सीक्वेंस एनोटेशन. अंडरस्टूड एवरीबडी? सो इसको कोई फर्क नहीं पड़ता, इंपॉर्टेंट नहीं करना. इसने कहना है मैम फर्स्ट से लेकर एंड तक सब कुछ कराओ. दीज टू आर वेरी इंपॉर्टेंट टू अंडरस्टैंड, बिकॉज इफ यू डोंट अंडरस्टैंड देम, क्वेश्चंस कम इन एसर्शन रीजन. यू गाइज हैव एम्स एग्जाम, प्लीज डोंट बी इन सम मिस्टेक. यू हैव एम्स एग्जाम, दिस कैन कम फॉर योर एम्स एग्जाम. सो वेन आई टॉक अबाउट एक्सप्रेस सीक्वेंस टैग्स, आई एम ओनली टॉकिंग अबाउट द प्रोटीन विच इज एग्जिबिटेड. इन एक्सप्रेस सीक्वेंस टैग्स वी आर टॉकिंग अबाउट प्रोटीन विच इज एग्जिबिटेड. In this, we are talking about code and non-code. Non-code kabhi exhibit nahi hoga, but I'm talking about both coding and non-coding gene. In express sequence tags, I'm only talking about the expressed protein. Ho sakta hai Sachin Tendulkar ke paas smooth hair ki gene ho, but smooth hair ki gene recessive hai. In express sequence tags, I'm not going to be talking about that. Is that clear? Express sequence tag, I'm not going to be talking about that. Is that clear? Come on, I want like 1 crore% attention in my class. In express sequence tag, I am only focused on expression. In sequence annotation, I will study from top to bottom. I am the topper, mujhe sab padhao. I just want to pass, mujhe important important padhao. Cool, let's move ahead. That's like my good students. Let's move ahead. This information which is there, all the information is your MCQ. Click a snapshot. Click a snapshot now. 100% MCQ slides. I want a snapshot now. Human genome mein itne nucleotide bases hain. Ye aaya tha AIIMS 2012 mein. Average gene consists of 3000 bases. Average gene. Ek gene mein kitne base hain? Kitne base hain? 3000. Flashback. I will make it the best class of this year. Chalo, flashback, flashback. Kal humne monocystronic, polycystronic padha, lac operon padha ya nahi padha? Padha na? Ek gene mein 3000 base hain. Agar aap 5 gene ek saath loge, come on, Ranger, Nitika. Agar main 5 gene ek saath lungi, 5 gene, kitne base honge? 15,000 bases. Can it be together? Can 15,000 bases work together?
Can 15,000 base work together? क्या 15,000 बेस काम कर सकते हैं? So human DNA is monocistronic. Please link करिए, एक concept को दूसरे concept से link करो. Correct? Largest known human gene Ames 2002 में आया था. NEET 2007 का question है. Largest human gene is dystrophin on X chromosome. 2.4 million bases है. Muscular dystrophy cause करती है when the person cannot get up and walk. Total number of genes is 30,000. 99.9% is the same. Now we will talk about DNA fingerprinting. 0.1% makes each of us unique. The functions are unknown for over 50% of the discovered gene. 50% genes ke function hame malum hi nahi hai. Chalo. So let's move ahead. Chali. Salient features of the human DNA. Very important. Ye MCQ question hai. Y ke paas sabse kam genes hoti hain. Sabse kam gene. जिपमर में मल्टी दो या तीन बार जिपमर के एग्जाम में आ चुका है, नीट के एग्जाम में आ चुका है. डन. लेस देन 2% ऑफ द जीन कोड्स फॉर प्रोटीन. मतलब ह्यूमन बॉडी में जितना प्रोटीन बनता है वो सिर्फ लेस देन 2% ऑफ द जीनोम से बना है. सिर्फ दो, तो 98% प्रोटीन नहीं बनाता है. प्लीज पे अटेंशन. रिपीटेड सीक्वेंसेस. अब आ जाएंगे हम डीएनए फिंगरप्रिंटिंग पे. बहुत बार देखो बेटा, आप क्या होता है, आप किसी फ्रेंड के घर जाते हो, है ना, किसी फ्रेंड के घर जाते हो, किसी के मम्मी पापा से मिलते हो, कहीं जाते हो, वो आपसे बार बार एक ही सवाल करते हैं, और बेटा पढ़ाई कैसी चल रही है, पुंगोलू पढ़ाई कैसी चल रही है, शक्ति पढ़ाई कैसी चल रही है, आयशा पढ़ाई कैसी चल रही है, त्रिशाला और बेटा पढ़ाई कैसी चल रही है, एक ही सवाल बार बार पूछते हैं. कोई रिश्तेदार का फोन आता है, किसी का फोन आ जाए, और बेटा पढ़ाई कैसी चल रही है, होता है. अब फास्ट फॉरवर्ड कर लो 6 महीने, क्या हुआ, सीट नहीं मिली, हो क्या हुआ, एग्जाम अच्छा नहीं हुआ. करो फास्ट फॉरवर्ड. यस यस और नो, या आपने बदलना है. आंटी मुझे सीट मिल गई है, मैं आ रही हूं दिल्ली एम्स में, क्योंकि हम वाणी मैम के स्टूडेंट थे. यस, चॉइस इज योर्स. देयर आर टू ऑप्शंस व्हिच कैन हैपन. सिमिलरली इन द ह्यूमन डीएनए, ये पूरा डीएनए, दिस इज द सेम पार्ट, रिपीटेड, रिपीट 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 रिपीट, सेम थिंग, रिपीट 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 रिपीट. इज दैट क्लियर? सो रिपीटेटिव सीक्वेंस सबसे ज्यादा होते हैं. The repetitive sequences are called as sat chromosome. कौन से chromosomes कहलाते हैं repetitive sequences? Sat chromosome. They are repeated many many times. They have no direct coding function. Very important. That means your sat chromosomes or your repetitive sequences are non-coding. किसी चीज के लिए कोड नहीं करते हैं, किसी भी चीज के लिए, दे आर नॉन कोडिंग. वो हमें सिर्फ क्रोमोसोम का स्ट्रक्चर, डायनामिक और एवोल्यूशन के बारे में बताते हैं. हमारी बॉडी में कोई काम नहीं करते. दे आर VNTRs, वेरिएबल नंबर टैंडम रिपीट. मैं इसके डिटेल पे आने वाली हूं. ये नॉन कोडिंग पार्ट है, हमारी बॉडी में बिल्कुल भी किसी काम का नहीं है. अबाउट 1.4 मिलियन लोकेशंस वेयर सिंगल बेस डिफरेंसेस आकर इन ह्यूमंस. मतलब आपके और मेरे में 1.4 मिलियन ऐसी जगह है, 1.4, जहां पे कोड का किसकी वजह से चेंज हो रहा है, एक बेस की वजह से. कोड किसकी वजह से चेंज हो रहा है, सिर्फ एक बेस. सिंगल न्यूक्लियोटाइड पॉलीमॉर्फिज्म इज अ एमसीक्यू क्वेश्चन. सिंगल न्यूक्लियोटाइड पॉलीमॉर्फिज्म. कोड इज चेंजिंग ओनली बिकॉज ऑफ अ सिंगल बेस पेयर. सो हमारे डीएनए में रिपीट हो रहा है, जैसे बार बार आपसे वही सवाल रिपीट होते हैं, हमारे डीएनए में रिपीट हो रहा है. व्हाट इज द रिपीट कॉल्ड? द रिपीटिंग पार्ट ऑफ द डीएनए, द रिपीटिंग पार्ट ऑफ द डीएनए इज कॉल्ड एज सैट क्रोमोजोम. द सैट क्रोमोजोम इज नॉन कोडिंग. सो दिस जेंटलमैन हियर, ये ह्यूमन जीनोम प्रोजेक्ट की इंफॉर्मेशन है. दिस जेंटलमैन हियर कॉल्ड सर एलेक्स
Alec Jeffries. Sir, Alec Jeffries. Sir Alec Jeffries found out about these repetitive units. इन्होंने उन repetitive units के बारे में पता लगाया. Is that clear? So in repetitive units के बारे में जब उन्होंने पता लगाया तो उन्होंने देखा कि जो मेरी repetitive units होंगी वो बाकी सारे लोगों से अलग होंगी. So my repetitive units are unique. They are only mine. सिर्फ identical twins में same repetitive units होंगी. Right? It's a mega project because इसको solve करने के लिए बहुत scientists, बहुत resources, बहुत time लगा था. So DNA fingerprinting is a method used to identify an individual from a sample of DNA. By chance, आपको पता है बहुत पहले एक plane नहीं मिला है अभी तक. उस plane का नाम था MH370. Yes, MH370. तो कभी अगर ऐसा कोई प्लेन क्रैश होता है, कभी जहां पर बहुत सारे लोग होते हैं, कोई बॉम्ब ब्लास्ट होता है, तो वहां पर बहुत सारी बॉडीज होती हैं. उनमें से हर किसी की बॉडी के पार्ट को आइडेंटिफाई करने के लिए हर किसी की बॉडी में एक यूनिक डीएनए होगा. ऐसी जगहों पे पैटर्निटी केसेस में, मैटर्निटी केसेस में डीएनए फिंगरप्रिंटिंग का बहुत ज्यादा काम, मेडिको लीगल केसेस में, राइट, डीएनए फिंगरप्रिंटिंग का, क्रिमिनल असॉल्ट केसेस में डीएनए फिंगरप्रिंटिंग का बहुत ज्यादा काम आता है. आपको पता है एफबीआई ने, सीआईए ने कोई 50-50 साल पुराने केस सॉल्व किए हैं, बिकॉज 50 साल पहले टेक्नोलॉजी नहीं थी, पर आज हमारे पास टेक्नोलॉजी है टू आइडेंटिफाई पीपल बेस्ड ऑन देयर fingerprints. That's called the DNA fingerprints. It was discovered by Alec Jeffries in 1985. The DNA of an organism, har ek ka DNA carries some non-coding sequence. वो मेरी बॉडी में भी अलग है आपके, इट इज नॉन कोडिंग. सो डीएनए फिंगरप्रिंटिंग में जो डीएनए हम यूज करते हैं वो डीएनए नॉन कोडिंग है, कोड नहीं करता है, रिपीटेटिव सीक्वेंस है, रिपीट हो रहा है. दैट मीन्स अगर ये मेरा डीएनए हर थोड़ी देर बाद सारे लोग, सारी आंटी, सारे अंकल, सारे चाचा जीज, सारी चाची जीज, सारे फूफा, बुआ, मौसा, मौसी क्या पूछेंगे, रिपीट किया था ना, क्या हुआ, सीट मिली. जिस दिन नीट का रिजल्ट आएगा लोग फोन करके क्या पूछेंगे, मूवी देख रहे हो कैसी लगी, ये पूछेंगे, या नीट में सीट मिली या नहीं ये पूछेंगे, बताओ. सारे लोग क्या पूछेंगे, सारा फोन, इतना फोन बजेगा जैसे तो आप एमएलए बन गए होते हो. यस, इतना फोन बजेगा और सब लोग फोन करके एक ही चीज पूछेंगे, क्या हुआ पुंगोलू, रिजल्ट आ गया, क्या हुआ त्रिशाला, खुशी, रिजल्ट आ गया, क्या हुआ. सिमिलरली वही चीज रिपीट, ये ह्यूमन डीएनए बार बार एक ही चीज रिपीट हो रही है. क्या है वो एक चीज, वी एन टी आर. क्या वो मेरी और आपका सेम है, क्या वो मेरा और आपका सेम है, नहीं. सो दीज आर द मिनी सैटेलाइट्स. ये कोड नहीं करता है, ये रिपीट हो रहा है, और जितनी बार रिपीट हो रहा है वो एक पर्सन और दूसरे पर्सन में बहुत ज्यादा स्पेसिफिक है. ये टैंडम है, इट इज नॉट रैंडम. सो दीज आर द स्टेप्स, इनके बेसिस पे मैं आपको सारा डीएनए फिंगरप्रिंटिंग बाय हार्ट करवा दूंगी. चलो, आर यू रेडी गाइज, आई वॉन्ट टू सी जोश, आई वॉन्ट टू सी जोश. इफ आई डोंट हैव जोश आई एम नॉट टेकिंग द क्लास. कम ऑन, गिव मी अ यो, गिव मी अ यो देयर, कम ऑन गाइज. गाइज I'm there. There. I can hear myself. I can see there. Myself. But these naughty kids have gone away. My God, they're such busy children I've got, no? Yes? Right, chalo, let's start. I don't know why it's buffering so much today. But I think all my kids are like education minister people. They just disappear. The moment it buffers, the kids just run away. Yes, you can hear me and see me. Chalo, so let's start. No worries. Shuru karte hain. At least some of you are there.
My God, these kids are like the naughtiest people on earth. They just disappear in nobody's. Yes, at least they've come back. 113 बच्चे वापस आ गए हैं. आपकी मम्मी आपसे काम करवाती है? Yes, मुझे तो यही लग रहा है. चलो एकदम चलो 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 भागो भागो भागो, मम्मी बुला रही है. Yes, चलो स्टार्ट करें. Yes, everybody. 136. चलो सो आइसोलेशन ऑफ डीएनए. मैं तो आज क्लास नहीं छोड़ने वाली हूँ, चाहे कितना मर्जी बफर हो जाए, जो मर्जी प्रॉब्लम हो जाए. आई एम नॉट लीविंग द क्लास. आज तो मैं क्लास एक्सटेंड करके भी आप लोगों को पढ़ाने वाली हूँ. इज दैट क्लियर? यस. कितना भी प्रॉब्लम हो जाए, कुछ भी हो जाए, आज मैं क्लास नहीं छोड़ने वाली हूँ. आज हम ये पूरा कुछ डिटेल में डिस्कस किए बिना नहीं जाने वाले हैं. इज दैट क्लियर? जब तक ये खत्म नहीं हो जाता, आई एम नॉट गोइंग एनीवेयर. सो सबसे पहले डीएनए फिंगरप्रिंटिंग का स्टेप है. देखो बेटा, इसको कहते हैं जिद. क्या कहते हैं इसको? जिद. ये डेवलप करो, ये एटीट्यूड. जब तक समझ में ना आ जाए उस टॉपिक को मत छोड़ो. कुछ नहीं होता. टेक्नोलॉजी क्या आपको रोक सकती है? आप और मैं कम से कम हजारों किलोमीटर दूर बैठे फिर भी एक दूसरे के सामने आमने सामने आकर पढ़ाई कर सकते हैं. इसको जिद कहते हैं. क्या इसरो ने छोड़ दिया क्या इसरो ने काम करना छोड़ दिया? वो कहते हैं अभी हम दोबारा एक लूनर मिशन लॉन्च करेंगे. इस एटीट्यूड को अपने अंदर डेवलप करो बच्चों, तो ही सक्सेस होगे. पहली बार में कभी कोई सक्सेसफुल नहीं होता. बहुत कम लोग होते हैं जो पहली बार में सक्सेसफुल होते हैं. यस, आपको पता है सचिन तेंदुलकर जैसे ग्रेट क्रिकेटर को भी फर्स्ट टाइम सिलेक्शन राउंड से आउट कर दिया था, बट ही इज नोन एज अ मास्टर ब्लास्टर, ही इज नोन एज अ गॉड ऑफ क्रिकेट, बिकॉज उसने छोड़ा नहीं. ये जो गिव अप वाला एटीट्यूड होता है ना, कि दो मिनट प्रॉब्लम हुई चलो भाग लो, ये एटीट्यूड आपको सीट नहीं दिलवाएगा. इज दैट क्लियर एवरीबडी? आर यू गेटिंग माई पॉइंट? यस. अपने अंदर वो जिद डेवलप करो. कुछ नहीं होता. यस यस, दिल आपका बहुत जिद्दी होना चाहिए. जो बच्चे दो सेकंड के लिए क्लास छोड़ के इन्हीं स्लाइड्स में से एमसीक्यू आएंगे, कहीं बाहर से एमसीक्यू नहीं आएंगे. जो हम अभी पढ़ रहे हैं इन्हीं में से एमसीक्यू आएंगे. पर ये जो जिद है ना, ये जो कुछ कर गुजरने का आपके अंदर हौसला है, जो ये बुलंदी है, यही आपको बहुत हाइट्स तक पहुंचाएगी. लुक एट दैट. मैं भी तो गिव अप कर सकती थी. इंटरनेट नहीं चल रहा, आज दो बार प्रॉब्लम दे दी, कैंसिल कर दो क्लास. हम भी, पर हमने ऐसा नहीं किया. क्यों नहीं किया? फॉर यू. तो उससे भी ज्यादा जिद किसके अंदर होनी चाहिए? आप लोगों के अंदर. वो चिंगारी किसके अंदर? हमने तो सिर्फ पढ़ाना है. पढ़कर एग्जाम किसने देना है? पढ़कर सीट किसको मिलेगी? पढ़कर कॉलेज में कौन जाएगा? आप लोग. सो प्लीज इस नेवर गिव अप एटीट्यूड को, नेवर गिव अप एटीट्यूड को डेवलप करो. इज दैट क्लियर? Is that clear, everybody? And special thanks to those 26 kids who stayed back. Understood? चलिए, so let us start today's class. DNA finger, ये जितने scientists आप देख रहे हो ना, जिनको Nobel Prize मिला है, इतनी आसानी से Nobel Prize नहीं मिलता. बहुत मेहनत लगती है, बहुत मुशक्कत लगती है, तब जाके जिंदगी में कुछ हासिल होता है. अगर एक छोटी सी बफरिंग की वजह से हमारा दिल छोटा हो गया, हमने काम छोड़ दिया, तो हमें जिंदगी में कुछ भी हासिल नहीं होगा. प्लीज रिमेंबर दिस. यस, लेट्स स्टार्ट टुडेज क्लास. डीएनए फिंगरप्रिंटिंग का स्टेप नंबर 1 इज आइसोलेशन ऑफ डीएनए. मुझे डीएनए को आइसोलेट करना है. डीएनए के बाहर हो सकता है सेल वॉल हो. डीएनए के बाहर की सेल वॉल अगर सेलुलोज की बनी है तो सेलुलेज डालिए. अगर काइटिन की सेल वॉल बनी है, काइटिनेज डालिए. प्रोटीन होगा डीएनए के बाहर, प्रोटीन को हटाइए, प्रोटीएज डालिए. Is that clear? Lipid होगा मेम्ब्रेन में, लाइपेज डालिए, लिपिड को हटाइए. So इन सब प्रोसेस की वजह से आप बाहर के आवरणम, बाहर की कवरिंग्स को हटा दीजिए. एंड फर्स्ट स्टेप पे आ जाइए, विच इज आइसोलेशन ऑफ डीएनए. डीएनए को आइसोलेट करने के बाद एक बहुत इंपॉर्टेंट साइंटिस्ट था जिसका नाम था कैरी म्यूलिस. कैरी म्यूलिस ने एक टेक्निक दी थी विच इज कॉल्ड एज एम्प्लीफिकेशन ऑफ डीएनए. सो आई इंक्रीज द अमाउंट ऑफ डीएनए बाय द प्रोसेस ऑफ एम्प्लीफिकेशन. देन देखो बेटा, एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज बता रही हूं, किसी टेक्स्ट बुक में लिखा नहीं है पर इसके ऊपर क्वेश्चन आता है. चलो, आई एम वेरी हैप्पी 200 बच्चे वापस आ चुके हैं. यस, बहुत इंपॉर्टेंट एक चीज है. देखो बेटा, आपका 99% डीएनए सेम है, आपका 99% डीएनए सेम है और सिर्फ 0.9 भी, सिर्फ 0.1% डिफरेंट है. तो बेटा, आप जो पूरा ह्यूमन डीएनए है ना, इसकी डेंसिटी कितनी ज्यादा है?
और इसकी कितनी कम है, कितनी कम है, तो आप डेंसिटी ग्रेडियंट करके, मेरी बात सुनो, आप डेंसिटी ग्रेडियंट करके, डेंसिटी ग्रेडियंट करके क्या आप डीएनए को दो हिस्सों में बांट सकते हो? दिस इज द बल्क एंड दिस इज द 0.1% डिफरेंट. क्या आप, कम ऑन गाइस, आप डेंसिटी ग्रेडियंट करके क्या डीएनए को दो हिस्सों में बांट सकते हो? यस एवरीबॉडी, बिल्कुल नहीं हो रहा है बफर, कम ऑन पे अटेंशन. क्या आप डेंसिटी ग्रेडियंट करके डीएनए को दो हिस्सों में बांट सकते हो? कम ऑन गाइस, यस, क्योंकि आपका ये बल्क है और ये लेस है. तो एक बार आपको, आपको कौन सा चाहिए? आपको सेम डीएनए चाहिए 99.9% या आपको अलग चाहिए? डीएनए फिंगरप्रिंटिंग में क्या आपको यूनिक चाहिए, यूनिक सेट ऑफ डीएनए? क्या आपको डीएनए फिंगरप्रिंटिंग में यूनिक डीएनए चाहिए? तो क्या आप इस 0.1% को सेपरेट कर लोगे बिकॉज ऑफ डेंसिटी ग्रेडियंट? क्या आप 0.1% को सेपरेट कर लोगे बिकॉज 99.9% इज सेम, 0.1 इज डिफरेंट? सो आपने जब 99.9% डीएनए को आपने सेपरेट कर दिया, सेपरेट कर दिया आपने, राइट, तो आपके पास 0.1 रह गया. इस 0.1 को आप एम्पलीफाई कर दो. क्या कर दो? एम्पलीफाई कर दो, टोटल एम्पलीफाई कर दो, बड़ा कर दो. और फाइनली आपको एक एंजाइम के बारे में मैंने पढ़ाया हुआ है बायोटेक्नोलॉजी में, रिस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस पढ़ाया मैंने आपको, रिस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस के बारे में. कम ऑन, तो आप रिस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस से उसको डाइजेस्ट कर दो. अब मैं आपको पूरा चीज एक बार दोबारा समझाती हूं. बहुत सिंपल है. आपने डीएनए का सैंपल लिया, इसको आपने एम्पलीफाई भी कर दिया, जो आपका VNTR वाला पार्ट है आपको चाहिए. आपने रिस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस डाला और इस पूरे डीएनए को, इस पूरे डीएनए के छोटे छोटे टुकड़े कर दिए. बिकॉज रिस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस इज अ मॉलिक्यूलर सिजर्स जो आपके डीएनए को, आपके डीएनए को पैलिंड्रोम पे कट कर देगी. इट्स अ मॉलिक्यूलर सिजर जो आपके डीएनए को पैलिंड्रोम पे कट कर देगी. आपके पास ये फ्रैगमेंट्स बन गए. क्या ये फ्रैगमेंट साइज के हिसाब से है? तो आपको ये पता है कि VNTR का साइज बहुत छोटा होगा क्योंकि वो छोटा है. क्या आपको ये पता है VNTR का साइज बहुत छोटा होगा क्योंकि वो छोटा है? जस्ट से यस और नो. क्या आपको पता है VNTR का साइज बहुत छोटा होगा? तो बेटा आप आगारोज का जेल ले लो. आपको ये भी पता होना चाहिए दैट जितना आपका डीएनए है वो डीएनए आपका नेगेटिवली चार्ज्ड होता है. आपको पता होना चाहिए डीएनए आपका नेगेटिवली चार्ज होता है बिकॉज उसके पास H3PO4 है. इसकी वजह से वो पॉजिटिवली चार्ज एनोड की तरफ ट्रैवल करता है. जो लाइट और स्मॉल डीएनए होगा, जो डीएनए लाइट और स्मॉल होगा वो बहुत फास्ट ट्रैवल करेगा. कैसे ट्रैवल करेगा? फास्ट. तो क्या आप देख सकते हो कि यहां पे वेल्स होंगे और यहां पे आपका एनोड होगा, और आपने जब डीएनए डाला तो जो स्मॉल फ्रैगमेंट्स हैं VNTR के, क्योंकि VNTR बहुत स्मॉल है, साइज छोटा है, तो क्या VNTR इधर सबसे पहले पहुंच जाएगा आगारोज जेल पे? क्या VNTR सबसे पहले पहुंच जाएगा? बस मुझे बच्चों यस या नो में जवाब दो. आपने डीएनए लिया, दो पीक्स बनाए, एक पीक बल्क है, अलग कर दिया, छोटे पीक को एम्पलीफाई किया, कट किया. कट करने के बाद जो आपके VNTRs हैं वो बहुत छोटे छोटे हैं, तो जब आप उसको आगारोज जेल पे डालोगे वो आगे चले जाएंगे. यस और नो? वेरी गुड, वेरी गुड. तो अब आप क्या करोगे, आपके शॉर्ट फ्रैगमेंट्स आगे आ जाएंगे. इन शॉर्ट फ्रैगमेंट्स के ऊपर आप नाइट्रोसेलुलोज पेपर डालो. कौन सा पेपर डालो? नाइट्रोसेलुलोज पेपर. तो ये आपका आगारोज जेल है, ये आपका आगारोज जेल है, इसके ऊपर आप नाइट्रोसेलुलोज पेपर डालो. चलो डालते हैं, चलो. सो इस आगारोज जेल के ऊपर आपने नाइट्रोसेलुलोज पेपर डाला, दिख गया? आगारोज जेल के ऊपर आपने नाइट्रोसेलुलोज पेपर डाल दिया, दिख गया? तो सारा डीएनए ऐसे करके उठा लो, उठा लो. सो सारा डीएनए क्या नाइट्रोसेलुलोज पेपर के ऊपर चिपक जाएगा? क्या सारा डीएनए नाइट्रोसेलुलोज पेपर के ऊपर चिपक जाएगा? यस. अब इस पेपर को फ्लिप करके इसको सिंगल स्ट्रैंडेड कर दो. किसी बुक में नहीं लिखा है, किसी बुक में नहीं लिखा है. अब आपने जब ये नाइट्रोसेलुलोज के ऊपर डीएनए डाल दिया, देखो यहां डीएनए था अगार, अगार, अगार से डीएनए आ गया आपका
नाइट्रोसेलुलोज पे, नाइट्रोसेलुलोज पे डीएनए को सिंगल स्ट्रैंडेड कर दो, एक स्ट्रैंड उठा दो। किसी बुक में नहीं लिखा है, इसीलिए क्लास लगाना बहुत जरूरी है। किसी बुक में नहीं लिखा है, आगार से जब आप नाइट्रोसेलुलोज पे डालोगे तो नाइट्रोसेलुलोज को सिंगल स्ट्रैंडेड कर दो। इंटरनेशनल बायोलंपियाड एम्स बीएचयू केवीपीवाई, नाइट्रोसेलुलोज पेपर को सिंगल स्ट्रैंडेड कर दो। इज दैट क्लियर? तो अब आप ध्यान से सुनो मैं क्या बोल रही हूं। अब खत्म डीएनए फिंगरप्रिंटिंग, ध्यान से सुनो। तो ये आपके वीएनटीआर थे, ये मान लो आपका नाइट्रोसेलुलोज पेपर है। कौन सा पेपर है? नाइट्रोसेलुलोज। उस पे ये वीएनटीआर लगे हुए हैं। और वीएनटीआर क्या है? वीएनटीआर क्या है? बस आओ मुझे, क्या है वीएनटीआर? क्या वीएनटीआर को मैंने सिंगल स्ट्रैंडेड कर दिया है? क्या मैंने वीएनटीआर को सिंगल स्ट्रैंडेड कर दिया है? 5 मिनट और। क्या वीएनटीआर को सिंगल मान लो वैसे तो ये बहुत बड़ा होता है, 15-30 बेस पेयर होता है। मान लो आपका वीएनटीआर एयूजी है, मान लो तो आप क्या करोगे? आपने देख लिया नाइट्रोसेलुलोज पेपर पे, आपने माइक्रोस्कोप के नीचे डाल के देखा, एयूजी है आपका वीएनटीआर, आपने देख लिया, बल्क में सेपरेट कर लिया था तब देख लिया। तो आप क्या करो, लैब में जाओ, वापस लैब में जाओ, चलो लैब में जाओ और लैब में एयूजी का कॉम्प्लीमेंट्री यूएसी बना के आ जाओ। क्या बना के आ जाओ? यूएसी, एयूजी का कॉम्प्लीमेंट्री यूएसी लैब में जाके बनाओ और यूएसी के ऊपर रेडियो आइसोटोप डाल दो। रेडियो, उसको रेडियो लेबल कर दो, रेडियो एक्टिव कर दो। क्या कर दो? रेडियो लेबल, रेडियो आइसोटोप, रेडियो एक्टिव कर दो। समझ में आया? यस एवरीबडी, वेरी इजीली, थैंक यू अक्षदा। तो आपने आगारोज जेल पे साइज के हिसाब से सेपरेट किया, आगारोज जेल से नाइट्रोसेलुलोज पेपर पे डाला, नाइट्रोसेलुलोज पे सिंगल स्ट्रैंडेड कर दिया। बहुत लेमैन लैंग्वेज में आई एम एक्सप्लेनिंग, सिंगल स्ट्रैंडेड करके, ये लाल लाल दिख रहा है, ये नीचे पेपर, ये है आपका रेडियो एक्टिव प्रोब्स। तो आपने एयूजी के ऊपर यूएसी लगा दोगे, हरेक के ऊपर लगा दोगे, क्योंकि कॉम्प्लीमेंट्री है। तो आपने कुछ नहीं करना, आपने वीएनटीआर देखा, देख लिया और इसका कॉम्प्लीमेंट्री प्रोब बना दिया, प्रोब, और प्रोब को रेडियो एक्टिव कर दिया। आया समझ में? सारे बच्चों को समझ में आया? वेरी गुड, गिव मी अ थम्स अप, गिव मी अ थम्स अप, प्लीज गिव मी अ थम्स अप नाउ। सारा कुछ ये रेडियो एक्टिव प्रोब डाल दिए। अब क्या रेडियो एक्टिव प्रोब लग जाएंगे वीएनटीआर पे? इतनी सिंपली कहीं समझ में आएगा क्या? ये प्रोब्स लग जाएंगे। तो ये आपका था वीएनटीआर और वीएनटीआर के ऊपर आपने डाल दिया प्रोब। अब और स्मार्ट काम करो, सैंडविच बनाओ, चलो और स्मार्ट काम करो, फिर मिटाओ इसको। मैं एक एक कॉन्सेप्ट 10-10 बार समझाती हूं आपको, ताकि आप लोगों को समझ में आए, ताकि आप लोगों की कल को सीट निकल के आए। फिर से आपने देखो, यहां पर ये रहा आपका वीएनटीआर, डाला आपने नाइट्रोसेलुलोज पेपर के ऊपर, नाइट्रोसेलुलोज पेपर के ऊपर आपने रेडियो एक्टिव प्रोब लगाया, रेडियो एक्टिव प्रोब लगाया। आई एम एक्सप्लेनिंग एवरी कॉन्सेप्ट 10 times। वीएनटीआर, रेडियो एक्टिव प्रोब, रेडियो प्रोब लिख देती हूं शॉर्ट फॉर्म। इसके ऊपर फोटोग्राफिक फिल्म लगा दो, फोटोग्राफ फिल्म। तो बेटा रेडियो एक्टिविटी क्या फोटोग्राफिक फिल्म को एक्सपोज कर देगी? रेडियो एक्टिविटी क्या फोटोग्राफिक फिल्म को एक्सपोज कर देगी? बोलो यस मैम, नो मैम। क्या फोटोग्राफिक फिल्म को एक्सपोज कर देगी रेडियो एक्टिविटी? कम ऑन, क्या फोटोग्राफिक फिल्म को रेडियो एक्टिविटी एक्सपोज कर देगी? तो रेडियो एक्टिविटी के हिसाब से, वीएनटीआर के हिसाब से, लेंथ ऑफ वीएनटीआर, ब्रेथ ऑफ वीएनटीआर, नंबर ऑफ वीएनटीआर के हिसाब से क्या फोटोग्राफिक फिल्म पे पैटर्न बन जाएगा? मेरा वीएनटीआर अलग होगा तो मेरा फोटोग्राफिक फिल्म का पैटर्न अलग होगा, आपका वीएनटीआर अलग है तो आपकी फोटोग्राफिक फिल्म का पैटर्न अलग होगा। सो सिंपल
सिंपल, आप VNTR लीजिए, VNTR को साइज के हिसाब से आगर रोज जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस से सेपरेट कीजिए, ब्लॉटिंग पेपर नाइट्रोसेलुलोज का लाइए, VNTR को ब्लॉट कीजिए, VNTR को सिंगल स्ट्रैंडेड कीजिए, VNTR के ऊपर रेडियो एक्टिव प्रोब लगाइए, रेडियो एक्टिव प्रोब के ऊपर फोटोग्राफिक फिल्म लगाइए, फोटोग्राफिक फिल्म पे आपका पैटर्न बन जाएगा। सिंपल, क्रिस्टल क्लियर, इज दैट क्लियर? साधारण ब्लॉटिंग, राइट, ट्रांसफरिंग ब्लॉटिंग, और ये जो लास्ट में मैंने आपको कराया ऊपर फोटोग्राफिक फिल्म लगाना, प्रोब लगाना, ऑटो रेडियोग्राफी। प्रोब लगेगा तो ही तो प्रोब फोटोग्राफिक फिल्म पे पैटर्न बनाएगा, एक बार प्रोब लगेगा तो ही तो प्रोब फोटोग्राफिक फिल्म पे पैटर्न बनाएगा, यस और नो? एक एक घंटे की क्लास हो रही है, आई होप यू आर एंजॉइंग द क्लासेस, यस एवरीबडी? सो आइसोलेशन कर लिया आपने, आरएनएज डाला, लाइपेज डाला, प्रोटीएज डाला, आइसोलेट किया पूरा डीएनए, इज दैट क्लियर? यस, क्लास वाज और वन आवर। रेडियो एक्टिव प्रोब आपने इसीलिए डाला ताकि आपको रेडियो एक्टिविटी नजर आ सके। एम्पलीफिकेशन किया पीसीआर की वजह से, डीनेचुरेशन, एनीलिंग एक्सटेंशन, कैरी म्यूलिस ने पीसीआर करवाया है, मैंने आपको कितनी डिटेल में एक एक चीज करवाई है, राइट? सो रेडियो एक्टिव प्रोब्स आर द कॉम्प्लीमेंट्री स्ट्रैंड्स। यस, डाइजेशन किया आपने, एंडोन्यूक्लियस एंजाइम, मॉलिकुलर सीजर्स काट देगी आपके VNTR के टुकड़े टुकड़े, अलग अलग छोटे छोटे VNTR अलग हो जाएंगे, अलग हो जाएंगे, उनको आगरोस जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस में सेपरेट करो, सेपरेट करो विद द हेल्प शॉर्टर। VNTR छोटा होगा, बाकी डीएनए बड़ा होगा, VNTR छोटा होगा, मैंने आपको दिखाया था बल्क डीएनए कितना ज्यादा होगा, बल्क, और ये छोटा सा निकलेगा 0.1%, ये आगे निकल आएगा, शॉर्टर डीएनए आगे निकल आएगा, यस और नो? यस एवरीबडी, यस एवरीबडी, फास्ट मूव करेगा शॉर्टर, राइट? देखो उसको स्पॉन्ज पे लाकर नाइट्रोस, ये देखो नाइट्रोसेलुलोज पेपर, एब्जॉर्ब कर लो उसको, यस, और पेपर टॉवल से एक्स्ट्रा जो भी होगा उसको एब्जॉर्ब कर लो, डन, इज दैट क्लियर? एल्कली सॉल्यूशन से ट्रीट करो, ये देखो डीएनए को एल्कली सॉल्यूशन से ट्रीट करो ताकि बीच के हाइड्रोजन बॉन्ड्स टूट जाएं, ताकि डीएनए के सिंगल स्ट्रैंड बन जाएं, सिंगल स्ट्रैंड्स को आप नाइट्रोसेलुलोज के ऊपर ब्लॉट करो, फिर उसको 80 डिग्री सेल्सियस से 3 से 5 घंटे तक बेक करो ताकि वो अपनी जगह से मूव ना करे, डीएनए अपनी जगह पे रहना चाहिए ताकि वो प्रोब से अटैच हो जाए, अपनी जगह से मूव नहीं करना चाहिए। यस एवरीबॉडी, सना, क्यूट एंजल, आनंद, प्रभात, अंडरस्टैंडिंग? यस एवरीबॉडी, इज दैट क्लियर? वेरी गुड, वेरी गुड, वेरी गुड, वेरी गुड, वेरी गुड। फिर नाइट्रोसेलुलोज फिल्टर को रखो नाइट्रोसेलुलोज पेपर के ऊपर, रेडियो एक्टिव प्रोब्स लगाओ, ये आपका नाइट्रोसेलुलोज पेपर है, ये VNTR आ गए हैं, इसके ऊपर प्रोब्स डालो, प्रोब्स अटैच हो जाएंगे, जब प्रोब्स अटैच हो जाएंगे ये कहलाएगा हाइब्रिड डीएनए। क्या कहलाएगा? हाइब्रिड डीएनए। प्रोब्स अटैच होने के बाद क्या कहलाएगा? हाइब्रिड डीएनए, इज दैट क्लियर? बेटा प्लीज क्लास एंड तक देखो, एमसीक्यूज आएंगे, यस, और फिर हाइब्रिडाइज्ड डीएनए के ऊपर एक्सरे फिल्म रखो। जब आप प्रोब के ऊपर हाइब्रिड डीएनए के ऊपर एक्सरे फिल्म रखते हो, इट इज कॉल्ड एज ऑटो रेडियोग्राफी, और ये बन गए आपके डीएनए फिंगरप्रिंट। देखो तो सही, ये रहा क्राइम सीन, सस्पेक्ट वन, सस्पेक्ट टू, सस्पेक्ट थ्री, किसके डीएनए से मैच कर रहा है, किसके डीएनए से मैच कर रहा है बताओ, किसके डीएनए से मैच कर रहा है? इज इट मैचिंग सस्पेक्ट टू क्लियरली? इज इट मैचिंग सस्पेक्ट टू? कम ऑन, यस। So this is your DNA fingerprinting, right? So this is the video and these are the applications, the Menti quiz, the video and the applications. I will start it in the next class. Stay tuned, don't go anywhere, and please remain ziddi. It is only if you are ziddi will you get success in life. So with that,
This is Dr. Vani signing off. Because it's been close to an hour, we will start the next class with the mentee quiz. Bye, kids. And tomorrow, dhamakedar news are coming. Two big news are coming. Stay connected with us. We will give you the big dhamakedar news. Bye, kids. Bye. Finally, all oh, Lumi.